और ठाकुरदास पानी भी भर के दिखाएंगे अभी आपको। जाओ डब्बा उठा के लाओ, डब्बा ले आओ, डब्बा। ये देखिए डब्बा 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 लेके आओ। ये देखिए ठाकुरदास जा रहे हैं, डब्बा ले आओ, लाओ बेटा, जाके डब्बा उठाएंगे। बोलो ना तुम लोग, बोलो उठाओ डब्बा, ले आ, जल्दी आ जा, लेके डब्बा आ जा। सो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे न्यू वीडियो में। जैसे कि इस वीडियो का टाइटल और थंबनेल देख कर आप लोगों को पता चल गया होगा कैसा वीडियो होने वाला है। ये वीडियो जो शूट किए हैं जनता की राज यूट्यूब चैनल वालों ने किया है। तो इस वीडियो में दिखाई गई चीज़ें जो है वो हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट की हैं, उत्तर प्रदेश की। इसमें कुछ कुत्ते हैं जो अपने मालिक की कोई बात कहता है मालिक तो उसकी बात मानते हैं, तो उसी के बेस पे वीडियो है। और चलिए देखते हैं वीडियो कैसा है। और अगर वीडियो आप लोगों को थोड़ा भी अच्छा लगता है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। आप लोग यार चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, वीडियो को लाइक करते हैं नहीं, इसलिए कुछ समझ में नहीं आता है। जितना आप लाइक और सब्सक्राइब करेंगे उतना अपना हौसला बढ़ता है। तो कोशिश करते हैं कि अच्छी वीडियो लाने की कोशिश करते हैं हम, और मनोबल बढ़ेगा तो और अच्छी वीडियो लाएंगे। तो इसलिए आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। चलिए देखते हैं वीडियो में क्या है, चलिए शुरू करते हैं। प्रमोद कुमार द्विवेदी जी हैं, जिनके पास 14 कुत्ते हैं और जो इनके कहने से पानी भी भरते हैं, इनके लिए सब्जियां भी लाते हैं, इनके लिए दुकान से सामान भी लाते हैं। आपको लाइव हम दिखाते हैं। हाँ द्विवेदी जी, हाँ बेटे जूता उठा के लाओ। ये देखिए द्विवेदी जी ने जूता फेंका है, उठा के लाओ। और कुत्ते का नाम क्या है इसका? ठाकुरदास। ठाकुरदास लाओ नाम। बेटा ठाकुरदास, जूता लाओ। ये देखो, ये देखिए ठाकुरदास लाओ जूता लाओ। कायदे से जूता लेके आ रहे हैं। जल्दी और ठाकुरदास पानी भी भर के दिखाएंगे अभी आपको। जाओ डब्बा उठा के लाओ, डब्बा ले आओ, डब्बा। ये देखिए डब्बा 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 लेके आओ। ये देखिए ठाकुरदास जा रहे हैं, डब्बा ले आओ, लाओ बेटा, जाके डब्बा उठाएंगे। बोलो ना तुम लोग, बोलो उठाओ डब्बा, ले आ, जल्दी आ जा, लेके डब्बा आ जा, फटाफट आ जा, लाओ डब्बा रख दो। ये देखिए डब्बा दे दिया है, अब पानी भी भर के ले जाएगा। बाल्टी ले आओ, ये देखिए बाल्टी उठा ले, बाल्टी बाल्टी ले आओ, बाल्टी बाल्टी ले आओ, ये देखिए बाल्टी लेके आओ, उठा ले आओ, पानी भरे ऊपर ले आओ, आ जाओ जल्दी। ये देखिए क्योंकि भीड़ ज्यादा है इस वजह से हम कम बोलेंगे, थोड़ा केवल दिखाएंगे आपको। ये देखिए द्विवेदी जी पानी भर रहे हैं और ठाकुरदास पानी ऊपर लेके जाएगा, देखिएगा आप। इधर आओ बेटा, रुक, अभी सपटना चाहता है ना। नहाना चाहता है। तो ये देखिए ये प्रबोध जी पानी भर रहे हैं और ये ठाकुरदास ये अंदर लेके जाएगा। सभी ग्रामवासी भी यहाँ पर एकत्रित हो चुके हैं। ये देखिए पानी भर चुका है। ये देखिए अब ठाकुरदास अंदर कर दो, बाल्टी उठा ले, अंदर अंदर कर दो बाल्टी को। ये देखिए ये कमाल देखिए, कमाल देखिए, अद्भुत कमाल है यार, अद्भुत कुत्ते हैं। चलो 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 अंदर रखो। चूंकि हमें लगता है हमारे बोलने से थोड़ा डिस्टर्ब होते हैं, इस वजह से हम थोड़ा स्लो बोलेंगे। हाथ से खोलो, हाथ से ओ हाथ से खोलो, और खोलो, चलो। ये देखिए, तो ये है अद्भुत कुत्ते। अभी हमने आपको दिखाया किस तरीके से ठाकुरदास ने पानी भरा और द्विवेदी जी के कहने से ये पानी को अंदर लेके चला गया। इनकी बहुत सारी खासियत है, ये सब हम जानते हैं और द्विवेदी से बात करते हैं। ऐसा कैसे संभव होता है, अभी तक हमने केवल सर्कसों में देखा था, फिल्मों में देखा था, लेकिन ये रियलिटी हम आपको दिखा रहे हैं उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले के जरिया गांव से।